जिन्हें चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी रहती है, गले में खराश रहती है, खिचखिच रहती है, छाती में विस्लिंग होती है, तो ये नया उत्पाद है पतंजलि का स्वासारी अवलेह। चटनी की तरह से चाटने का होता है। आधी आधी चम्मच आप सुबह शाम भोजनोपरांत आप इसको लें तो हर प्रकार की खांसी, जुकाम, नजला, चेस्ट इन्फेक्शन आदि में जबरदस्त काम करता है। स्वासारी अवलेह जो शहद से बना होता है, इसमें बहुत जबरदस्त औषधियां होती हैं, काली मिर्च, मुलेठी आदि। तो इसका प्रयोग करें और अपनी खांसी संबंधी बीमारियों से आप मुक्ति पाइए। धन्यवाद।